Welcome to today's class. This is Sana Khan, your Maths Master teacher from Vedantu. So what's up, young wonders? Hello, hello, everybody. How are you guys? Are you all excited for today's class? It is going to be a super duper fun class because today I'm starting a brand new series for all of you. Jiska naam hai Track and Fields. Well, नाम सुन के आपको पता तो चल ही गया होगा कि ये सीरीज जो है वो किसके बारे में है. सो इन दिस सीरीज बेसिकली आई विल ब्रिंग फॉर यू ऑल काइंड्स ऑफ स्पोर्ट्स दैट यू लाइक, बेसिक्स ऑफ दो स्पोर्ट्स, रूल्स एंड रेगुलेशंस अबाउट द डिफरेंट ट्रैक्स, डिफरेंट फील्ड्स एंड ऑल्सो लाइव वी क्विज. ओके, सो वेरी वार्म वेलकम यंग वंडर्स. Hi Usha, hi Saloni, hi Divya, hello Tanya, hi Yashika. Hello, hello, kya haal hai? Sab badhiya? Hi Pragati, hello, welcome. All right, okay, so jaldi se apne sare friends ko bula kar lekar aaiye because aaj ke session mein na bahut maza aane wala hai, literally. You are going to enjoy it a lot and you are going to learn a lot of things. Promise. Hi Kanha. Hi Diya. Hi Saloni. Hello Pragati. Hello Bachcho. Hello. Hi Usha. Hi Krish. Awesome. So, episode 1 mein hum karne wale hain. Hum dekhne wale hain basically the rules and regulations of cricket. So, cricket is like one of the most famous game of the entire world hai na. To maine socha ki is field ko, is series ko start karne ke liye sabse acha sports jo hoga wo to hoga cricket, right guys? So let's begin and let's learn about the basics of cricket taki har ek bachcha gali cricket se lekar stadium cricket tak apni journey complete kar sake if you feel passionate about it, right? Hi Sarita, hi Tanmay. हाय बच्चो, हाय बच्चो. सो जो भी बच्चा इस क्लास को पहली बार अटेंड कर रहा है और इस चैनल में पहली बार आया है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि इस चैनल पे आपको ट्रैक एंड फील्ड्स के बारे में और बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे हर हफ्ते. एंड वी ऑल्सो लर्न मैथ, साइंस, SST एंड इंग्लिश ऑन आवर चैनल. सो डोंट फॉरगेट टू जॉइन द चैनल एंड यस, हिट द लाइक बटन इफ यू एंजॉय टुडेज लेक्चर. ओके, hi Vaishnavi, of course I know you, of course I know you. Hi Akshat, hello Alka, hi Saloni, hello, hello. Awesome, so shall we start now, shall we start now? Let's begin. I know that you guys already know a lot of rules about cricket, right? Whether it is World Cup or IPL or T20, it always goes crazy around our house when it comes to cricket, hai na? To chahe hamare exam chal rahe ho, chahe hamare koi important homework bachao, but cricket aa jaye to hum TV screen ko chhod nahi sakte, right bachcho? Yes, hi Tanya, yes, yes, yes. So, chalo bhai cricket ke bare mein kuch basics acche se jaan lete hain taki agli baar जब आप कमेंट्री में सुनोगे ओ दिस वाज अ वाइड बॉल, तो आप ऐसे ना हो जाओ पापा पापा वाइड बॉल क्या होता है, तो लाइक पापा भी गुस्सा हो जाते होंगे ना, इरिटेट हो जाते होंगे कि अरे यार मैच देखने दे, इतने सवाल मत पूछ. सो नाउ यू आर गोइंग टू लर्न एंड नो एवरीथिंग अबाउट क्रिकेट वेरी वेरी इजी वे में और फिर आपको किसी से कोई सवाल नहीं पूछना पड़ेगा, राइट? ऑसम, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले बच्चों क्रिकेट इक्विपमेंट्स के बारे में देखते हैं. सो वी नो दैट क्रिकेट में आपने देखा होगा होते हैं बैट्समैन एंड बॉलर्स. यू हैव अ फील्ड, यू हैव अ पिच एंड वेयर यू विल बी नीडिंग योर क्रिकेट इक्विपमेंट, जहां पे आता है आपका हेलमेट, योर क्लोथ यानी आपकी जर्सी, थाई पैड्स, देन नी पैड्स, शूज, बैटिंग ग्लव्स, स्टंप्स, then your bat and ball of course, keeping gloves and keeping bats, right? So these are the basic equipments jo har cricketer ke paas hone chahiye. Iske baad aata hai bachcho cricket field. Cricket field hota hai
बहुत ही लार्ज एंड ह्यूज, इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट फील्ड आउट ऑफ ऑल द स्पोर्ट्स, राइट? So, इसका डायमीटर होता है 140 मीटर का, विच इज 153 यार्ड्स. कैन यू इमेजिन हाउ बिग इट इज? ऑफकोर्स टीवी पर तो देखा ही होगा कितने ह्यूज स्टेडियम्स होते हैं क्रिकेट के. एंड द फील्ड समवॉट लुक्स लाइक दिस. आपके क्रिकेट फील्ड में होता है एक आउटर सर्कल जिसे हम बोलते हैं आउटफील्ड, और एक इनर सर्कल जिसे हम बोलते हैं इनफील्ड. और उस इनफील्ड के अंदर होती है हमारी पिच, जहां पे बेसिकली हमारे क्रिकेटर्स जो हैं वो रन लेते हैं. और ये पिच हमारी होती है 15 यार्ड्स की. आई थिंक ये भी आपको पता ही होगा. नाउ एज आई वाज सेइंग दैट वी हैव द फील्ड वेयर द आउटर सर्कल विल बी कॉल्ड एज बाउंड्री. पिच के एंड में होते हैं हमारे स्टंप्स, एंड दिस इज द पिच वेयर वी टेक रन. अब एक इंटरेस्टिंग बात जो यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं वो ये है कि जो हमारी आउटर फील्ड होती है ना, उसमें सिर्फ और सिर्फ 2 या फिर 3 players अलाउड होते हैं. क्या आपको ये बात पता थी बच्चों? दैट इन द आउट फील्ड ओनली 2 to 3 fieldsmen आर अलाउड. अब ये फील्ड मैन कौन होते हैं, लेट मी टेल यू इन डिटेल. सो बेसिकली जब भी हम कॉइन टॉस करते हैं तो उसके बेसिस पे डिसाइड करता है कौन सी टीम पहले बैटिंग करेगी और कौन सी टीम पहले बॉलिंग करेगी. ठीक है, जो भी टीम पहले बैटिंग करती है वो अपने 2 batsmen को फील्ड पर भेजेगी, और बाकी जो टीम बॉलिंग करती है वो अपने ऑल 11 players को फील्ड पर सेट कर देंगे फॉर फील्डिंग. फील्डिंग यानी कि उनका काम होता है कि बैट्समैन को रन बनाने से रोकना, राइट? नाउ दिस इनर सर्कल इज कॉल्ड एज इनफील्ड एंड द आउटर सर्कल इज कॉल्ड एज आउटफील्ड. और आउटर सर्कल में मैक्सिमम 2 या 3 players रखना ही अलाउड होता है. नाउ टॉकिंग अबाउट द टीम एंड द प्लेयर्स, यू माइट वेरी वेल नो कि दोनों ही टीम में 11 players का होना कंपल्सरी होता है, एंड ऑल 11 players प्ले, राइट? जब टीम ए बॉलिंग कर रही है तो टीम बी बैटिंग करेगी, टीम बी बॉलिंग करेगी तो टीम ए बैटिंग करेगी. एंड अपार्ट फ्रॉम देम वी ऑल्सो हैव 2 umpires ऑन द फील्ड एंड 1 extra umpire विच इज बिहाइंड द कैमरा. ओके, सो हमारे डिजिटल एम्पायर भी होते हैं आजकल बिकॉज ऑफ द माइन्यूट डिटेल्स टू बी ऑब्जर्व. राइट राइट राइट, ठीक है. इसके बाद आते हैं बच्चों द डिफरेंट पोजीशंस ऑन द फील्ड. ओ या, सो एज आई वाज टॉकिंग, इनसाइड द इनफील्ड आपके बोलर्स जो है वो अपनी पोजीशन डिसाइड कर लेते हैं. इनका काम होता है, ओ या आई विल टेल अबाउट दिस पर्सन सेपरेटली. सो बेसिकली ये होते हैं हमारे बोलिंग टीम, और ये अपने फील्ड्समैन को सेट कर देते हैं ऑन द फील्ड. दे ऑल आर द बॉलर्स. नाउ दिस स्पेशल पर्सन, डू यू नो हु ही इज और हु शी इज? So they can be basically the wicket keeper. Well, wicket keeper के नाम से आपके दिमाग में सबसे पहले धोनी जी आते होंगे, है ना बच्चों? Well, मेरे दिमाग में तो हमेशा धोनी रहेगा. So wicket keeper stands behind the main batsman for what? I will tell you a little later. And one umpire will be here, जहाँ से bowler ball डालता है, and the second umpire will be beside the batsman. Okay? इसके बाद आते हैं बच्चों कुछ बॉल डालने के रूल्स. अब बॉल डालने के रूल्स थोड़े से इम्पॉर्टेंट होते हैं यहाँ पर रन बनाने के लिए एंड बॉल काउंट करने के लिए. वेल, आप सभी को पता तो होगा कि एक ओवर में होते हैं 6 run, तो हर बॉलर जो है वो एक बार में सिर्फ 6 balls डाल सकता है. एंड किस तरीके से डाल सकता है? वेल, चाहे तो वो स्टंप के लेफ्ट हैंड साइड से बॉल डाले जिसे हम बोलते हैं ओवर द विकेट, और अगर वो राइट हैंड साइड से बॉल डालता है तो उसे हम बोलते हैं राउंड द विकेट. ओके, अगर वो राइट हैंड साइड से डालेगा तो उसे हम बोलेंगे राउंड द विकेट. नाउ देयर आर सम सिनेरियोस जहां पे आपकी बॉल जो बॉलर ने डाली उसे नो बॉल डिक्लेयर कर दिया जाता है. अब नो बॉल का मतलब क्या होता है? एनीबडी हैविंग एनी आइडिया? कोई बता सकता है बच्चों नो बॉल का मतलब क्या हो सकता है? व्हाट इज नो बॉल? यस, नो आइडिया. ओ लेट मी टेल यू देन, नो बॉल क्या होता है बच्चों? ये जो हमारा बॉलर होता है ना,
अगर वो अपनी लाइन से बाहर कूद जाए, अपनी लाइन से आगे आकर बॉल डाले, तो वो नो बॉल हो जाती है, उस बॉल को कंसिडर नहीं किया जाएगा। सिमिलरली अगर उसने बॉल डाली और वो बैट्समैन के कमर से ऊपर ज्यादा हाइट से बाउंस करके गई, तो भी उसे नो बॉल बोला जाएगा। अगर उसने बॉल डाली जो बैट्समैन सर के ऊपर से चली गई, तब भी उसे नो बॉल बोला जाएगा, फाउल बोला जाएगा, उसे कंसिडर नहीं किया गया। हालांकि अगर बैट्समैन ने नो बॉल पे रन बना लिया, तो उस रन को कंसिडर किया जाता है। सो काइंड ऑफ बैट्समैन को एक्स्ट्रा बॉल मिल जाते हैं एक्स्ट्रा रन बनाने के लिए, इसलिए कोई भी बॉलर नो बॉल नहीं डालना चाहेगा, राइट? इसके बाद आता है बच्चों वाइड बॉल। अब ये वाइड बॉल क्या होता है? ये ब्लू वाला सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है जो हमारे स्टंप से लेकर इस वाइट लाइन के बीच में होता है। अगर आपकी जो बॉल है वो इस ब्लू सेक्शन के अंदर पास होते हुए जा रही है, तो वो करेक्ट बॉल है, ऐसी ही बॉलिंग होनी चाहिए। बट अगर वो इस एरिया के बाहर जाती है, तो उसे बोला जाता है वाइड बॉल। और वाइड बॉल डालना तो सबसे ज्यादा नुकसानदेह का होता है, क्योंकि बैट्समैन को फ्री में एक रन मिल जाता है, राइट? तो हर बैट्समैन चाहता है कि सामने वाला वाइड बॉल डाल दे, फ्री में एक रन आ जाएगा। और हर बॉलर चाहता है कि गलती से भी वाइड बॉल ना डाल दूं, भाई सबसे मार खानी पड़ेगी। हाय आर्मी गर्ल पलक, हेलो टेक गेमिंग। नेक्स्ट, सो व्हाट डिड वी लर्न टिल नाउ? कि बोलिंग रूल्स में होते हैं बच्चों एक ओवर, और एक ओवर में होते हैं 6 रन, और हमने सीखा नो बॉल एंड वाइड बॉल के बारे में। अब हम आते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ बॉलर्स के। आपने सुना होगा ना कि कुछ होते हैं फास्ट बॉलर, जिनकी बॉल अगर आपके सर पे लग जाए तो फिर सर बचेगा नहीं आपका। सो फास्ट बॉलर जो है वो काफी स्पीड से बॉल डालने के लिए जाने जाते हैं, एंड उनके पेस को ट्रैक करना बहुत मुश्किल होता है। इसके बाद होते हैं सीम एंड स्विंग बॉलर। इनकी बॉल में स्पीड तो नहीं होती है, लेकिन वो हवा में अपनी बॉल का डायरेक्शन बदलना जानते हैं, और इससे जो बैट्समैन है वो कभी कभी कंफ्यूज हो सकता है, राइट? और फिर आते हैं बच्चों स्पिन बॉल। स्पिन बॉल इज अगेन अ वेरी इंटरेस्टिंग बॉलिंग, जहां पे बैट्समैन जो है वो काफी कंफ्यूज हो सकता है कि ये बॉल कहाँ किस डायरेक्शन में टर्न कर देगी, क्योंकि उसको जो स्पिन बॉलर्स होते हैं वो अलग अलग डायरेक्शन से अपने बॉल को थ्रो करना जानते हैं, एंड दे कैन बी एन एसेट फॉर द टीम, राइट? नेक्स्ट, अब आते हैं बच्चों मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूल में, कि रन कैसे बना सकता है कोई भी क्रिकेटर, राइट? सो रन बनाने के लिए आपको सबसे पहले पहला तरीका जो होता है वो होता है कि आपके जो स्टम्प्स हैं उसके बीच में आपको दौड़ना है, ठीक है? तो अगर अगर हमारा प्लेयर वन वहां पहुंच जाए और प्लेयर टू यहां पहुंच जाए, तो उसको बोलते हैं हम 1 रन। अगर प्लेयर वन फ्रंट वाली स्टंप पे जाके वापस आ जाए, तो इसे हम बोलते हैं 2 रन। अगर बॉल बहुत दूर चली गई है, तो कभी कभी क्रिकेटर्स 3 बार पोजीशन एक्सचेंज कर लेते हैं और इस तरीके से मिल जाते हैं 3 रन, ओके? और इसके अलावा चौका और छक्का के बारे में तो आपने सुना ही होगा। वेल, व्हाट आर 4 रन? अगर हमारे क्रिकेटर ने बॉल को जोरदार हिट मारी और वो बॉल बाउंस करके फील्ड के बाहर, यानी बाउंड्री के बाहर चली जाती है, कंपल्शन क्या है कि एक बार उसका ग्राउंड टच करना। अगर एक बार भी उसने ग्राउंड टच कर ली और बाहर चली गई, तो इससे क्रिकेटर यानी बैट्समैन को मिलते हैं 4 रन। और अगर धोनी ने हेलीकॉप्टर शॉट लगा दिया, यानी कि अगर आपने इतने जोरदार हिट मारा कि आपकी बॉल विदाउट टचिंग ग्राउंड बाउंड्री के बाहर चले जाए, तो आपको डायरेक्टली मिलते हैं 6 रन। सलोनी, अब सब समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लो। नेक्स्ट बच्चों, कई बार आपने देखा होगा कि कभी अंपायर यू यू करता है, कभी अंपायर यू करता है, कभी अंपायर यू करता है, तो इसका मतलब क्या होता है भाई? तो अंपायर के कुछ सिग्नल्स होते हैं जो यूनिफॉर्मली हर जगह फॉलो किए जाते हैं। अगर अंपायर ने अपनी इंडेक्स फिंगर को ऊपर उठाया, तो उसका मतलब होता है आउट। और अगर अंपायर आपका हॉरिजॉन्टली हाथ को स्विंग कर रहे हैं, तो उसका मतलब होता है 4, चौका। अगर दोनों हाथ उठा के बल्ले बल्ले कर रहे हैं, तो 6 रन।
अगर आपका राइट हैंड साइड उठाया है पाम स्ट्रेट तो इट इज बाय, अगर डाउनवर्ड्स दिखा रहे हैं तो लेग बाय, अगेन दिस इज लाइक वन शॉट, अगर हाथ फैला रहे हैं तो वाइड बॉल, अगर नीचे रख रहे हैं तो डेड बॉल, अगर अगेन राइट हैंड ऐसे दिखा रहे हैं तो नो बॉल, कैंसिल कॉल, न्यू बॉल और पेनाल्टी रन. सो ये डिफरेंट काइंड ऑफ एम्पायर सिग्नल्स होते हैं जो यूनिवर्सली फॉलो किए जाते हैं. नेक्स्ट आता है बच्चों नाउ अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग थिंग कि किसी भी बैट्समैन को आउट कैसे किया जा सकता है. तो इसके लिए मैं एक फन एक्टिविटी करने जा रही हूँ आपके साथ. तो क्या करना है बच्चों, मैं आपको दिखाऊंगी बैट्समैन आउट होता हुआ और आपको गेस करना है कि वो कैसे आउट हुआ. वेल बेसिकली किसी भी बैट्समैन को आउट करने के होते हैं 11 तरीके. कॉट आउट, बोल्ड आउट, लेग बिफोर विकेट यानी LBW, रन आउट, स्टंप आउट, हिट विकेट, ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड, हिट द बॉल ट्वाइस, टाइम्ड आउट, रिटायर्ड आउट और हैंडल द बॉल. ठीक है, तो चलो एक इंटरेस्टिंग सी एक्टिविटी करते हैं. लेट अस सी इफ यू कैन गेस और नॉट. ओके, सो ध्यान से देखिए इस वीडियो को. आई थिंक विराट कोहली जो है वो बॉल को कैच कर रहे हैं. तो ये किस तरीके से उन्होंने बैट्समैन को आउट किया, कैन यू टेल हाउ इज ही डूइंग इट एंड व्हाट इज ही डूइंग इट? कौन सा वाला आउट है ये? LBW? नहीं वैष्णवी, इसे हम बोलते हैं कॉट आउट, जब बैट्समैन ने कोशिश की चौका या छक्का मारने की. ठीक है, और जो फील्ड्समैन है, जो बॉलर वाली टीम है, उसने अगर आपकी बॉल कैच कर ली तो आप हो गए कॉट आउट. लेकिन इसके लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है, बॉल शुड नॉट टच ग्राउंड, टप्पा नहीं खाना चाहिए. अगर आपकी बॉल टप्पा खाकर आई है तो कॉट आउट नहीं माना जाएगा. अगर आपकी बॉल को डायरेक्टली आपने कैच कर लिया तो हो गया कॉट आउट. आपने सुना होगा ना इस शाउट आउट को. नेक्स्ट बच्चों, कैन यू गेस कि इस तरीके से जो स्टंप उड़ा दिया गया है बेचारे प्लेयर का, इसे हम क्या बोलते हैं? कैन यू ऑल फाइंड आउट? यस, स्टंप आउट यानी कि बोल्ड. सो बेसिकली ये स्टंप आउट नहीं है बच्चे, दिस इज बोल्ड आउट. इसे हम बोलते हैं बोल्ड हो गया. सुना होगा ना आपने बोल्ड. सो दिस इज नॉट स्टंप आउट, दिस इज बोल्ड आउट यानी कि बॉलर ने बॉल डाली और सीधे आपके स्टंप उड़ा दिए, बैट्समैन रोक नहीं पाया उसे. ठीक है, तो मान लो अगर बैट्समैन जो है वो बॉल मिस कर देता है और बॉल डायरेक्टली जाके आपके स्टंप उड़ा देती है तो फिर आप हो जाते हो बोल्ड आउट. ऑलराइट, नेक्स्ट. इसमें गेस करने की जरूरत नहीं है बिकॉज मैंने पहले ही मेंशन कर दिया है लेग बिफोर विकेट. ये थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है समझना. लेग बिफोर विकेट क्या होता है? मान लीजिए आपकी बॉल आपके विकेट को हिट करने वाली थी लेकिन आपका पैर सामने आ गया. ठीक है, तो अगर वो बॉल आपके पैर से हिट कर जाती है, प्रोवाइडेड कि अगर वो पैर को हिट नहीं करती तो स्टंप को जरूर करती, इस कंडीशन को बोलते हैं लेग बिफोर विकेट. वेल पहले तो अंपायर्स जो है वो सोलली डिसाइड करते थे, अब जो है AI का जमाना है, कंप्यूटर का जमाना है और इतने सारे कैमरे लगे होते हैं कि हर एंगल से एनालिसिस किया जाता है और LBW जो है वो बहुत इजीली आइडेंटिफाई कर दिया जाता है. राइट, सलोनी बेटा क्या हुआ, व्हाट हैपेंड? यस, सो दे विल बी बेसिकली लेग बिफोर विकेट. नाउ अब देखते हैं हम अगले आउट होने के क्राइटेरिया को. कैन यू गेस व्हाट इज दिस क्राइटेरिया? जो क्रिकेटर है वो पिच में स्टंप्स के बीच में रन करके जा रहा है रन लेने के लिए, बट हमारे फील्ड्समैन ने या फिर हमारे विकेट कीपर ने उसके स्टंप उसके पहुंचने से पहले ही स्टंप को नॉकआउट कर दिया, तो व्हाट विल इट बी कॉल्ड एज?
हाय परी, हाय परी, एब्सोल्युटली राइट इशिता एंड तन्मय, दिस इज रन आउट। सो वो रन आउट हो गया बेचारा, दौड़ने की कोशिश किया बट उसके स्टंप तक पहुंचने से पहले ही उसके स्टंप उड़ा दिए गए। सो दे विल बी कॉल्ड एज रन आउट। ओके, नेक्स्ट आता है बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग, एमएस धोनी का मोस्ट फेवरेट एक्ट और मेरा भी मोस्ट फेवरेट एक्ट बाय एमएस धोनी, विच इज बैट्समैन ने बॉल को हिट किया बट इस तरीके से हिट किया कि उसका पैर जो है वो क्रीज लाइन के बाहर जा चुका था। ठीक है, तो आपकी जो क्रीज लाइन होती है इसके बाहर अगर बैट्समैन पहुंच गया है और यहाँ पे स्टंप के पीछे जो हमारा विकेट कीपर खड़ा है उसने स्टंप को हिट कर दिया तो वो होता है स्टंप आउट। तो स्टंप आउट सिर्फ तभी होता है जब बैट्समैन अपनी क्रीज के अंदर नहीं खड़ा है तो। राइट, नेक्स्ट इसमें आप ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। जो हमारे बेचारे बैट्समैन है उन्होंने इतने जोश में बॉल को हिट किया कि हिट करने के साथ साथ अपना स्टंप भी उन्होंने खुद ही उड़ा दिया। सो इसे क्या बोला जाता है बच्चों? तो अगर बैट्समैन गलती से अपना स्टंप खुद ही उड़ा दे अपने पैर से या फिर अपने बैट से तो उसे बोलते हैं हिट विकेट। और ये बहुत ही शर्मनाक होता है कि अपना स्टंप खुद ही हिट कर लिया बैट्समैन ने, एंड काफी निराशाजनक हो जाती है ये बात कि ओ माय गॉड, बट ऑफ कोर्स ह्यूमनली पॉसिबल है, कभी ना कभी हो ही जाता है। नेक्स्ट वेरी इंटरेस्टिंग, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इस वीडियो में क्या हो रहा है। ठीक है, बैट्समैन ने बॉल को हिट किया, फील्ड्समैन ने बॉल वापस दी स्टंप पे हिट करने के लिए और बैट्समैन ने उस बॉल को हिट कर दिया। आप समझे यहाँ क्या चल रहा है? जो बॉलर था, जो फील्ड्समैन था, उसने रन आउट करने की कोशिश की कि जब क्रिकेटर द बैट्समैन भाग रहा है तब उसके स्टंप को हिट कर दो वो रन आउट हो जाएगा, है ना। लेकिन उल्टा बैट्समैन ने क्या किया, जो बॉल उड़ती हुई आ रही थी उसको अपने बैट से वापस हिट कर दिया। तो इसे बोला जाता है ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड। अगर बैट्समैन बॉलर के रास्ते में आ जाए और हिट विकेट करने से, रन आउट करने से उनको रोक दे या फिर स्टंप आउट करने से उनको रोक दे वॉन्टेडली, तो इसे बोला जाता है ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड। वैसे तो ये बहुत ही रेयर सिचुएशन में होता है। राइट बच्चों, हाय परी, हाय परी, लव यू टू। ऑल राइट, ऑसम, हेलो नागेंद्र बेटा। नाउ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, क्रिकेट में हमेशा आपने सुना होगा कभी ना कभी कि कोई कोई क्रिकेट गेम 50 ओवर्स का होता है, कोई कोई क्रिकेट गेम 20 ओवर्स का होता है, तो ये आखिर होता कैसे? वेल बेसिकली क्रिकेट जो है वो तीन फॉर्मेट्स में खेला जाता है। एक होता है टेस्ट क्रिकेट। अब टेस्ट क्रिकेट में ना नंबर ऑफ ओवर्स इनफाइनाइट होते हैं बेसिकली, क्योंकि ये जो गेम है टेस्ट ओवर ये 5 दिन तक चलता है। ठीक है, और हर टीम को 2 बार बैटिंग करने का मौका मिलता है और जो भी टीम ज्यादा रन बना दे और ऑल आउट हो जाए 2 बार उसके अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाता है हु इज द विनर। नेक्स्ट आता है बच्चों ओडीआई। ओडीआई में सिर्फ 50 ओवर की इनिंग होती है, यानी हर टीम को 50 ओवर के बॉल्स खेलने मिलेंगे, यानी 300 बॉल्स खेलने का मौका मिलता है। इधर आप जो ज्यादा रन बनाएगा वो जीतता है, या फिर अगर आपने दूसरे टीम को ऑल आउट कर दिया आपका रन चेज करने से पहले तो भी आप जीत सकते हैं। नेक्स्ट इज बच्चों T20, हमारी मोस्ट फेमस IPL T20 या फिर वर्ल्ड कप T20, वो सिर्फ और सिर्फ 20 ओवर की होती है क्योंकि आजकल लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो किसी मैच को 5 दिन तक फॉलो करते रहें। तो देयर फोर 20 ओवर वाले मैचेस काफी इंटरेस्टिंग होते हैं, काफी जल्दी खत्म भी हो जाते हैं, काफी जल्दी हमें रिजल्ट देखने मिल जाता है, एंड IPL इज वन सच एग्जाम्पल। राइट गाइस, ओके, सो आई होप कि आपके लिए ये सेशन यूजफुल रहा होगा और आपको क्रिकेट के बारे में कुछ अमेजिंग रूल्स जानने के लिए मिले होंगे जो आपने आज तक नहीं सुने। राइट नाउ डोंट ऑल्सो आपके लिए मैंने एक लाइव वी क्विज भी रखा है टू सी
how much you know about the cricket game. So, are you all ready to play the wee quiz? Yes, yes, yes. Come on, guys. जल्दी से चलते हैं वी क्विज की वेबसाइट पर weequiz.in. Enter the code 225699 and let's play the game. So, आपको सिंपली क्या करना है? You have to go on Vedantu Young Wonders channel. Go to this video. On this video, you have in the description वी क्विज का link. इस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके पास लॉगिन ऑप्शन आएगा या फिर साइन अप ऑप्शन आएगा और आप लॉगिन करके इस गेम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं. जल्दी से आ जाओ बच्चों. लेट्स जॉइन द वी क्विज. लेट्स प्ले द गेम. कम ऑन कम ऑन. लेट मी सी कि आपको क्रिकेट के बारे में कितना पता है. यस गाइस. हाय जोशिता, हाउ आर यू? हाय नीर देवी, व्हाट्स योर नेम बेटा? सलोनी, आज तो काफी कुछ पता चल गया होगा ना. टुडे तो यू माइट हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स. Come on, guys. Let's join the wee quiz. Come on, come on, come on. Yes, Vaishnavi, beta. Yes, yes, yes. I missed you. Come on, everyone. Jaldi se wee quiz join kar lo. We are going to do a lot of cricket-based question. Well, aaj vaise bachche kam kyun hain? Why so less students have joined today? Cricket lagta hai aap log ka favorite game nahi hai, hai na? Then which game do you guys prefer? चलो शुरू कर दें. शुड आई स्टार्ट? स्टार्ट करूं मैं? लेट्स बिगिन द गेम. ऑलराइट पीपल, सो 3 2 1 गो. क्वेश्चन नंबर 1 ऑन योर स्क्रीन, हियर इट इज. व्हाट डज द टर्म पावर प्ले मीन इन क्रिकेट? पावर प्ले का मतलब क्या होता है? बैट्समैन डजंट गेट आउट इन पावर प्ले. Bowler needs to complete the overs fast. Restrictions on the placement of fielders. Ya fir all of the above. Socho, socho aur batao. Come on, everyone. Come on, come on, come on. Very good. And the right answer is given by only 3 students. Restrictions on the placement of fielders. Wo hota hai power play. All right. So, on the leaderboard we have Sanjana, Adarsh and Krish. Then we have Tanmay, Palak, Joshita, Ananya, Amritansh, Harsh, Vaishnavi. Very good. Next question. For how many times a test match is scheduled? Test match कितने दिनों के लिए शेड्यूल किया जाता है? 5 दिन, 7 दिन, 48 hours या फिर no time limit? Time's up. Let's see the result. And wow, absolutely right. 5 days में खत्म होता है. अभी तो सीखा था. आदर्श, कृष, संजना, अमृतान, शुभम, यशिका, चारण, अनन्या, हर्ष and Tanmay. Very good. Next question on your screen. What does the term LBW stand for in the cricket? Hi Sumitraj. Yes, beta, I remember you. So,
लेग बिफोर वाइड, लेग बिफोर लॉन्ग, बिफोर वाइड, लेग बिफोर विकेट, लॉन्ग बाउंस विकेट, व्हाट इज इट? LBW stands for leg before wicket. Absolutely right. On the leaderboard, Adarsh, Krish, Sanjana, Harsh, Ananya, Palak, Yashika, Amritan, Shubham, and Ansh. Awesome. Fourth question. How many substitute fielders are allowed in cricket? How many substitute fielders are allowed in cricket? Hi, Sanjeev Reddy. Oh, so you have a good knowledge, bacho. Very good, very good. Krish, oh, Krish aage hai top par. Then Adarsh and Ananya, Harsh, Yashika, Sanjana, Ansh, Tejasvi, Palak and Tanmay. Very good. What is the maximum number of overs a bowler can bowl in T20 cricket? Maximum number of overs a bowler can bowl in T20 cricket. All right, well, the right answer is 4. Maximum over पूछा है, यानी किसी भी गेम में, यानी T20 के किसी भी गेम में एक बॉलर सिर्फ चार ओवर डाल सकता है, उससे ज्यादा नहीं. आपको बॉलर चेंज करना ही पड़ेगा, इवन इफ कितना ही अच्छा क्यों ना परफॉर्म कर रहा हो बॉलर. राइट, क्रेश, आदर्श, हर्ष, संजना, अनन्या, यशिका, अंश, तेजस्वी, पलक एंड तन्मय. क्या बात है, यू गाइस हैव अ वेरी गुड नॉलेज ऑफ क्रिकेट. नेक्स्ट, व्हाट इज द मैक्सिमम नंबर ऑफ ओवर्स अ बोलर कैन बोल इन 50 ओवर ओडीआई गेम? जब आपके 50 ओवर वाली ओडीआई गेम होती है, उसमें जो बॉलर होता है वो कितने ओवर डाल सकता है, सोचो. यस, हाय श्रेयस, वेरी गुड, 10 ओवर्स डाल सकता है. क्या बात है, ऑसम ऑसम ऑसम. क्रेश, हर्ष, आदर्श डूइंग ग्रेट, संजना, यशिका, अनन्या, शिशिर, अंश, अंगुर एंड तेजस्वी, ऑसम. नाउ लास्ट क्वेश्चन ऑफ द डे, लेट्स सी हु इज गोना किल इट. When the ball reaches the batsman with more than one bounce, then what is it called as? जब बॉल बैट्समैन के पास एक टप्पा से ज्यादा टप्पा खाकर पहुंचती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? डेड बॉल, नो बॉल, वाइड बॉल, ओवर डिसमिस्ड. व्हाट इज इट कॉल्ड एज? Very nice. It is no ball. And we have on the leaderboard Krish. Congratulations, Krish. Harsh and Adarsh. वाले सार SH, SH, SH वाले बच्चे हैं. वाह वाह वाह. क्रिश, हर्ष और आदर्श को मिलता है स्टार परफॉर्मर्स ऑफ द डे. सो द सुपर स्टार ऑफ द डे इज क्रिश. देन वी हैव ओके Wise Owl of the day, Harsh, and Twinkle Toes of the day, Adarsh. Congratulations, you guys have a very good knowledge of cricket. Well done. So guys, अगर आज के सेशन में आपको मजा आया तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि अगला कौन सा स्पोर्ट आप देखना चाहते हो
ट्रैक एंड फील्ड्स वाले सीरीज में, ठीक है। ऑल्सो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि व्हाट इज अ डेड बॉल, डेड बॉल क्या होता है, इसके बारे में अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। ऑलराइट गाइस, नाउ बिफोर वी मूव ऑन, डू यू गाइस नो कि दिस टाइम अगेन वेदांतु हैज आउट परफॉर्मड इन केवीपीवाई, मतलब सुपर से भी ऊपर रिजल्ट आया है भाई। वेदांतु में 5 out of top 10 स्टूडेंट्स आर फ्रॉम वेदांतु, कैन यू बिलीव दैट। केवीपीवाई जितने बच्चों ने भी क्लियर किया है उसमें से टॉप 5 में वेदांतु के स्टूडेंट्स हैं एंड टॉप 100 में 10 वेदांतु स्टूडेंट्स आ गए हैं। AIR रैंक 2 आदिति सिंह इज फ्रॉम वेदांतु, राहुल कुमार रैंक 5 फ्रॉम वेदांतु, अगेन दिव्यांशु इन द SX कैटेगरी फ्रॉम वेदांतु, सयनदीप AIR यानी ऑल इंडिया रैंक 9 एंड ध्रुव ऑल इंडिया रैंक 10 फ्रॉम वेदांतु, आरंट दे अमेजिंग। सो इन स्टूडेंट्स ने वेदांतु का नाम तो बहुत रोशन किया है। तो अगर आप भी बनने चाहते हैं ऐसे ही सुपरस्टार्स, आपका भी नाम आए न्यूज़पेपर्स में और आपके पेरेंट्स आप पे सुपर प्राउड फील कर सकें, तो जरूर ट्राई करिएगा वेदांतु के कोर्सेस। वेदांतु आपको मैथ्स साइंस और इंग्लिश की कंप्लीट एजुकेशन प्रोवाइड करता है ऑन द वेदांतुज ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहाँ पे आपको प्रो सब्सक्रिप्शन मिलती हैं, ऑनलाइन क्लासेस बाय द मास्टर टीचर्स, हर क्लास में होते हैं आपके डाउट सॉल्विंग के लिए स्पेशल क्लास टीचर्स, ढेर सारे क्विजेस पोल्स एंड लीडर बोर्ड्स ताकि आपकी इंटरेक्टिविटी भी बनी रहे और आप साथ में प्रैक्टिस भी करते रहो, रेगुलर टेस्ट सीरीज every 14 days जिसकी आपको रिपोर्ट कार्ड हर महीने मिलेगी, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज फॉर योर प्रैक्टिस, असाइनमेंट्स फॉर योर प्रैक्टिस, क्लास नोट्स ताकि अगर आपके स्कूल में आपको नोट्स नहीं मिल रहे ना तो आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, वेदांत आपको रेडीमेड नोट प्रोवाइड करेगा और स्टडी मटेरियल भी। तो जल्दी से ज्वाइन करिए, जस्ट 8,100 में आप पूरे साल का कोर्स एनरोल कर सकते हैं अंडर AI लाइव कोर्सेस यूजिंग माय कूपन कोड SKE प्रो, आपको 10% का डिस्काउंट में मिलेगा। और अगर आप चाहते हैं पर्सनलाइज्ड फॉर्म ऑफ लर्निंग जहां पे टीचर आपके ऊपर स्पेशल ध्यान दे सके, आपके परफॉर्मेंस को हर दिन ट्रैक कर सकें एंड बहुत कम बच्चे हो क्लास में, तो फिर आप प्रो क्लासिक सब्सक्रिप्शन जरूर ट्राई करिएगा, यू विल लव इट। ऑल राइट गाइज, सो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग टूडेज क्लास। इफ यू वॉन्ट टू एनरोल द वेदांतु कोर्सेस, लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन, डू वॉच इट आउट एंड एनरोल। थैंक यू सो मच प्यारे बच्चों, कल मिलते हैं हम लेक्चर सेशंस के साथ। कल हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स, सो कल मिलेंगे शाम के 8 बजे। सी या, बाय गाइस, टाटा।